मेरे पास बहुत सारी ऐसी स्विच पड़ी है। ये जो क्लिक जो आवाज़ आती है, ये वाला जो माउस में ये वाला स्विच यूज। फ्रेंड्स, ये वायरलेस माउस है और इसका जो ये अपना जो क्लिक वाला जो स्विच है, ये वाला ये बिगड़ गया है। ये साइलेंट वाला क्लिक है, मतलब क्लिक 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 आवाज़ नहीं आता इसको दबाने से। लेकिन ये क्या है, कभी हम ये इधर से इधर घुमाते हैं तो जो कर्सर है वो जो हमारा जो ड्रैग एंड ड्रॉप करना होता है वो बीच में ही छोड़ देता है। तो इसके लिए मैं अभी इसका स्विच बदलने वाला हूँ। तो इसको ओपन करते हैं, इसके लिए मैंने यहाँ से स्क्रू खोल दिया है। मैंने इसको ओपन कर दिया है और इधर ऐसा स्विच है, ये वाला। अब इसको करना क्या है, अब ऐसा स्विच तो बाज़ार में ढूंढने जाना पड़े, तो हम एक शॉर्टकट इसमें यूज़ करने वाले हैं। तो ये आइडिया मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। इसका सर्किट हमने बाहर निकाल दिया है। अब ये जो स्विच है हमारा, ऐसे पकड़ दो, ये वाला स्विच बिगड़ गया है और दूसरी साइड भी सेम स्विच है। तो ये वाला स्विच हमें कम यूज़ करना होता है, तो हम क्या करेंगे, ये वाले स्विच को इधर ला देंगे और ये जो बिगड़ा हुआ स्विच है वो दूसरी साइड लगा देंगे। क्योंकि हमें जो राइट क्लिक होता है वो बहुत कम यूज़ करना होता है, तो उसमें चलेगा। लेकिन हमारा जो मेन लेफ़्ट क्लिक है वो हमें बहुत ज़रूरत है, तो हम उसको चेंज करते तो अपना काम शायद हो जाएगा। ये मैंने जो ख़राब वाला स्विच है वो निकाल दिया है। इसको साइड में रखते हैं इधर, इसको निकाल के इस साइड कर देते हैं। ये मैंने दूसरा स्विच भी निकाल दिया है। अब ये स्विच इधर लगाते हैं। मेरे पास बहुत सारी ऐसी स्विच पड़ी है। ये जो क्लिक जो आवाज़ आती है, ये वाला जो माउस में ये वाला स्विच यूज़ होता है, क्लिक्स आवाज़ आता है ये। लेकिन हमारे इसमें ये वाला है, ये माउस में। तो ऐसा स्विच इसमें कोई भी पड़ा नहीं है, नहीं तो दूसरा वाला भी मैं ये नया डाल देता। मैं अभी ढूंढ रहा हूँ, लेकिन उसमें से कोई ऐसा मिल नहीं रहा है। हमने अच्छे से इसको फिटिंग कर दिया है। अब इसका कवर लगा देते हैं। इसका कवर लगाने के बाद इसकी टेस्टिंग करते हैं। बस ये हमने अपना लैपटॉप चालू कर दिया है और ये माउस हमने ये ऑन कर लिया है। मुझे देखते हैं कैसा रहता है। ये आइकॉन है, मैं इधर से ड्रैग करता हूँ, इधर छोड़ता हूँ, ये परफेक्ट हो गया है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये ऐसे पकड़ता है परफेक्टली। स्विच हमारा कंप्लीट हो गया है, अपना माउस ओके हो गया है। और ये दूसरा स्विच जब बिगड़ेगा तब बाज़ार से हम नया लाके इसमें डाल देंगे, तो ये तब तक हो जाएगा ठीक।